ये सारे भेड़ सालों से भूखा था, इसलिए इसके सामने जो कुछ भी आता वह सब खा जाता है। नदी को भी खा जाता, टेंट को भी खा जाता। तभी एक गाय दौड़कर आके अपने मालिक को बोलता है, हाँ भाई सुन ना, सामान लेके पहुँच और बंदे लोग को भी कॉल कर दे। अरे कहना क्या चाहते हो? साले कुत्ते! भेड़िया मालिक दौड़ के गधा पर बैठता और नीचे गिर जाता, फिर उल्टा बैठ के निकल पड़ता। लेकिन भूखे भेड़ तो इसके खाल ही खा जाता है। भारी मिस्टेक हो गया। ये क्या तमाशा लगा रखा है तूने? क्या साबित करना चाहता है तू? भेड़िया कुत्ता से बोलता है। भेड़िया उड़ता हुआ पक्षी को गिरा के अपना निशाना दिखाता है। अब देख तू। पर कुत्ता तो एक गोली में पूरा पक्षी के झुंड को गिरा देता है। फिर भेड़िया एक सिक्का उछालकर उसे गोली से छेद कर देता है, परंतु कुत्ता तो एक सिक्का को 5 सिक्का बना डालता है। अब भेड़िया दूर पहाड़ में निशाना लगा के दिखाता है, लेकिन तब तक कुत्ता तो 9-2-11 हो गया था। बाप रे!